अभी रिसेंटली आप लोगों ने एक न्यूज़ सुना होगा जिसमें 12 बच्चों की मौत हो गई राजस्थान और मध्य प्रदेश के अंदर सिर्फ और सिर्फ एक कप सिरप पीने की वजह से। जी हाँ दोस्तों, बताया जाता है कि उस कफ सिरप में डेक्स्ट्रोमेथोर्पन हाइड्रोब्रोमाइड था, जो एक तरह का एंटी टचेसिव ड्रग्स होता है, जो एडल्ट्स के अंदर सेफ होता है अगर प्रॉपर डोज में लिया जाए। लेकिन छोटे बच्चों में सेफ इसलिए नहीं होता है क्योंकि इनका जो ब्रेन है और जो लीवर है प्रॉपर्ली अभी डेवलप नहीं हुआ रहता है। तो एक ड्रग जो है बच्चों के लीवर में, जो 2 साल तक छोटे बच्चे होते हैं, इनके लीवर में प्रॉपर्ली मेटाबोलाइज नहीं हो पाता है, जिसके कारण से ये ड्रग टॉक्सिसिटी काज करता है ब्लड के अंदर। जब ये ओवरडोज हो जाता है तो ये इनके ब्रेन के कफ सेंटर को डिप्रेस करता है। जो कफ सेंटर जहाँ पे रिफ्लेक्स सेंटर है उसको जाके बार बार ये सप्रेस करता है, जिसके कारण से शुरुआत में बच्चों में नींद आती है, सुस्ती आती है। लेकिन इसका वर्स्ट केस सिनेरियो ये है कि किसी किसी बच्चे में रेस्पिरेटरी फेलियर होने की वजह से बच्चे की डेथ भी हो सकती है। अगर आपका बच्चा 2 साल से कम है तो आप कोई भी दवा, कोई भी सिरप उठा के मत पिला दिया करिए। किसी अच्छे डॉक्टर से कंसल्ट करने के बाद ही आप कफ सिरप पिलाइए बच्चे को।